अरे भाई यहाँ से ये वाला घेर है हम नहीं पड़। So yo guys. बैग अभी पास कर रहे हैं क्योंकि जगह नहीं है, रास्ता नहीं है जाने के लिए। वहाँ साइड डेजर्ट में एक आइलैंड है, वहाँ से यहाँ पूरा देख जगह नहीं है। ऐसा करके ऐसा करके ले दी साहब, जैसा कैमरामैन का गलती हो गया। तो हम लोग अभी बैग इधर से पास करने वाला है। देखो बहुत डीप है, दिखाई दे बहुत डीप है यहाँ पे एकदम। ये सिंगबाद, ये सुशी का बॉडी देखो, कार्ड्स देखो उसका बॉडी का, सिंगबाद का सिंगबाद देखा सिंगबाद फिर से कर भाई। अब बैग पास करने का रे। So here we are again। आज ही वीडियो लाता नहीं तो हम लोग तो पहुंचने वाला है अभी। ये सिंगबाद को देखो मछली है। अभी हम लोग बैग पास करने वाला है इधर से वहाँ पे थ्रू वाटर। It always goes through water। चल सिंह उधर में डीप नहीं है ना, उधर में तो डीप। चल उधर से चल रहा, इधर से रास्ता क्या है वो भी पता नहीं ना। तुम लोग जाना, एक बार जाना, उधर से जाना, उधर से जाके देखना डीप नहीं। Guys, we have beach here, so पानी चल दोनों भी जा रहा है, ये भी जा रहा है। तो भाई से ले लिया फोटो ले लिया भगवान का बात बोलना है। ठंडा लग गया अभी इनको देखो, ये बच्चा खेल कर हम लोग को भूख लग गया। खाना खा दिया ना और करेगा स्विमिंग। So we are so अभी खाना खाएगा हम लोग, आप लोग भी खाएगा। So ये मानस का टिफिन अभी आराम, अब सब लोग खाएगा इधर में। चिप्स ये सब लेके आया, बैग पूरा भर्ती लेके आया खाना। इधर में फल है, इधर में खाना, इधर डोमिनोज का, वहाँ पे हम लोग का बैग, यहाँ पे हम लोग का बैग। तो इसलिए हम लोग दूर नहीं गया खाना खाने, इधर ही है और मजा से खाई दिया खाना एक साथ मिलके। सो कहीं पे रखने पड़ेगा ये। कहीं रखेगा हो गया ना के अभी। अब तो आप लोग नेचुरल बात जाए, आप फॉलो मी। Brother, yes, this is our swimming pool. This is our natural pool. अभी पूल से आ गया, अभी नेचुरल बात लेने पड़ेगा। ज़्यादा ठंडा है पर पीछे का नहीं कुछ भी। You man versus one. Okay, so we are moving.
गाइस वी आर बैक। थक गया है पूरा, अभी बिस्किट खाई जा रहे। इधर का व्यू सही है नहीं? ये स्टार्टिंग पॉइंट, दिस इज स्टार्टिंग पॉइंट। अभी हम ये जगह पे ये आसरा है मेरा ब्लॉग का, ये आसरा है, देखो ये वाला हमको आसरा है। और देखो ऑर्डर मार रहा है हमको, देखा मेरा इज्जत नहीं है भाई इधर। और अभी यही इधर में अभी चढ़े हम, तो लेट्स गो। ये लोग इधर से जा रहे हैं and the parking is here, you can visit this place। आ सके आप लोग मजा से, अच्छा है लेकिन सब अच्छा है। कोई नहीं, चल इधर से चलते। और ये मानस कुछ बोल इधर आ, तेरे कमी है। मानस वेलकम बैक मानस। तो मानस तुमको ये जगह कैसा लगा? ये जगह तो बढ़िया लगा भाई। क्या तो मुंह खोल के बोलना। बढ़िया लगा, बढ़िया लगा। अच्छा तो कुछ बोलना चाहते हो ये गड्ढा का बारे में? ये गड्ढा ये नेचुरल डैन है, डैन। नेचुरल क्या? डैन। डैन, अच्छा। डैन पटाई क्या है डैन भाई? यस बोलो। बोल तू क्या है? डैन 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 क्या है? डैन शेर लोग कहते हैं, हम शेर हैं। यस हम लोग शेर है, हाँ शेर। गए अभी क्या नहीं हो स्विमिंग करके सब खत्म हो गया है, ये सब इधर में खत्म है, ये खत्म, सब खत्म। हाँ छोड़ा वाला चीन में तो हम आपको व्यू दिखाए यार। इसके बाद इसको देखो, इसका टेंशन है घर पहुंचने का जल्दी, क्योंकि इसका काम शुरू होने वाला है अभी।